बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम फाइव क्लास, हाउ आर यू? होप यू ऑल आर वेल। ओके फाइव क्लास, आई थिंक आप लोगों ने ये वीडियोस देखी होंगी जो आज मैंने अपलोड की हैं। दिस इज़ नॉट द न्यू सिलेबस, इट इज़ ओनली द रिवीजन ऑफ योर प्रीवियस सिलेबस विच वी हैव ऑलरेडी डन इन आर क्लास। ओके, सो द फर्स्ट रिवीजन वी स्टार्ट फ्रॉम द यूनिट विच इज़ यूनिट नंबर 3, अ हेल्दी body। okay, so you know this thing very well that we are living things, human beings, plants, animals, we are our living things. Okay, so our body, it is human body, it is just like a machine. Okay, why we say this thing that our body is like a machine? Because our body consists of many parts. Okay, our body consists of many parts, many organs are present in our body, and these organs are perform different functions, the functions which are assigned to them. ठीक है, ये सारे वही functions करेंगे, सारे organs आपने देखा है ना कि आपके organs कौन कौन से हैं, parts of your body, your heart, your lungs, your stomach, nose, eye, ear, these are brain, these all are the organs and the parts of your body and they perform different functions. वही function करेंगे जो इनकी duty है. okay, so that's why we say our body is a machine. ठीक है, machines आपको पता है, जैसे आप घर में different types of machines use कर रहे हैं, schools में हैं वो, घर में आपने देखा है कौन कौन सी machines हैं? yes, washing machine है, fridge है, AC है, computer है, laptop है, और even जो आपका smartphone है, जो phone है, calculator है, these all are machines. okay, and car, vehicles, these all are machines. and we know when we say our body is a machine, then it must need fuel. आपको पता है ना, without fuel no machine can run and no machine can work. so when we say this thing, our body is machine, then our body need a fuel. okay, then our body need fuel. and what is the fuel of our body? the fuel of our body is food. okay, so by this food, when we eat food, this give us energy, and with this energy we can perform different functions of our life. okay, because if we, and we need a regular supply of food, we need a regular supply of food, and our food must be healthy food. okay, so our body is a wonderful machine. it is made up of many parts. each part has a special job. all the parts of the body work together so that the body functions properly. it is very important to look after your body. ठीक है, ये तो आपको पता है ना कि अगर कोई भी, जैसे आपने देखा है ना कि आप अपनी चीज़ों की बड़ी केयर करते हैं, अपने टॉयज के, वो भी तो छोटी छोटी मशीन्स हैं ना. इसी तरह जो घर में आपने देखा है, जो आपकी मदर्स हैं, वो अपनी जो मशीन्स हैं, सबकी चीज़ों की बड़ी केयर करते हैं. इसी तरह इफ़ वी से आर बॉडी इज़ आल्सो अ मशीन, तो हमें इस मशीन की केयर भी तो करनी है ना, लुक आफ्टर तो करना है, ख्याल करना है. तभी हम, जब किसी चीज़ का ख्याल करते हैं तभी वो ज़्यादा भी चलती है. ठीक है, लॉन्ग लाइफ भी तभी होती है जब हम उनकी अच्छे से केयर करते हैं, जो उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं अच्छे से उसको फुलफ़िल करते हैं, देन इट विल फंक्शंस प्रॉपरली. so to stay healthy and alive, to stay healthy and alive, we should take care of our body and eat proper food, healthy food, then our body will functions properly. okay, so what you should do to stay healthy? okay, you need food to keep alive and stay healthy. ये तो आप सबको पता है ना, without food तो कोई भी alive नहीं रह सकता. कितने दिन रह सकते हैं? ज़्यादा से ज़्यादा 2 दिन 3 दिन, but जितने 2-3 days के बाद you need a food. okay, so to stay healthy and alive we must need a regular supply of food. okay, because food give us energy. without energy we are not able to do anything. we can't do anything if we are not eating food. if we are not getting energy, then we are not able to do any work. okay, so growing children, जैसे आपके, आप लोग हैं, you are all are in growing age. ठीक है, आपकी growing age ना, आपने देखा आपकी height increase हो रही है, ये सारी आपकी growing children हैं आप.
तो ग्रोइंग चिल्ड्रन नीड टू ईट फूड दैट कंटेन्स अ लॉट ऑफ प्रोटीन्स। ठीक है, फूड को आपको पता है ना, फूड में जो हम लोग हेल्दी फूड खा रहे हैं, इन दिस फूड प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन, मिनरल्स, वाटर, दीज ऑल थिंग्स आर प्रेजेंट, दीज आर एंड दीज थिंग्स मेक आर फूड अ बैलेंस्ड डाइट। ओके, सो जो ग्रोइंग चिल्ड्रन हैं, ग्रोइंग चिल्ड्रन दे नीड अ लॉट ऑफ प्रोटीन। Why they need protein? Because protein give them energy and protein is needed for the building of cells. And you know the basic unit of your life is your body is cell. ठीक है, cells है ना जो सबसे smallest unit हैं। तो जो भी जो हमारे पास अगर हम लोग वो food खा रहे हैं जो protein पे है, ठीक है, जिसमें protein है, तो तब क्या है कि easily जो cells new cells भी बन रहे हैं, अगर कोई cells and tissue damage हो गया है तो protein उनको repair भी कर रही है। सो और protein आपको किस किस food से मिल रही है, आपके पास meat है, egg, fish, ये सारी चीज़ें आपको proteins दे रही हैं। ठीक है, सो ग्रोइंग चिल्ड्रन नीड टू ईट फूड दैट कंटेन लॉट्स ऑफ प्रोटीन। प्रोटीन्स आर फाउंड इन मीट, मिल्क, एग्स, फिश एंड बीन्स, फिश, फ्रेश फ्रूट एंड वेजिटेबल्स आर ऑल्सो वेरी बेनिफिशियल। ठीक है, आपको पता है ना, फ्रूट्स और जो फ्रेश वेजिटेबल्स हैं ये आपके लिए कितने इंपॉर्टेंट हैं। सो यू शुड ईट दीज थिंग्स टू। ओके, यू शुड ईट फूड एट रेगुलर इंटरवल्स एंड शुड नॉट स्टे हंग्री फॉर अ लॉन्ग टाइम। यू मस्ट ईट अ बैलेंस्ड डाइट टू सो दैट योर बॉडी विल ग्रो प्रॉपरली। अब ये नहीं है कि आपने बस खाते जाना है, ठीक है, ऐसे भी नहीं करना। बहुत नो नीड टू ईट टू मच एंड टू लेस फूड। ठीक है, बहुत ज़्यादा भी नहीं खाना, बहुत कम भी नहीं खाना, एक रेगुलर एंड मस्ट ईट एट रेगुलर इंटरवल्स। जैसे आप खाते हैं, ब्रेकफास्ट लेते हैं, देन यू विल टेक लंच एंड देन डिनर। सो शुड ईट फूड एट रेगुलर इंटरवल्स, दैट्स वाई योर बॉडी विल गेट द प्रॉपर फूड एट रेगुलर सप्लाई ऑफ फूड। ओके, सो When we eat a balanced diet, then our body will grow properly. Okay, your body, because your we know the balanced diet is the diet in which all the nutrients are present in the right amount. Nutrients mean carbohydrate, proteins, vitamins, minerals, water, fats. These all nutrients, they must be present in your balanced diet. Then we grow properly. Okay, जो जितने भी हमारे जो organs हैं, जो हमारी body है, उन सब की proper growth के लिए हमें ये सारे न्यूट्रिएंट्स चाहिए। ठीक है, अब ये नहीं है कि अगर आपको एक चीज़ पसंद नहीं है तो आप नहीं खा रहे। ठीक है, आपने हर वो फूड खाना है जो आपके लिए हेल्दी है। ठीक है, आपने फ्रूट्स भी खाने हैं, मीट भी खाना है, वेजिटेबल भी खानी है, बीन्स भी खानी है, जूसेस, वाटर, ये सारी चीज़ें आपने लेनी है, फ्रूट्स। इससे क्या है कि आपकी बॉडी के डिफरेंट जो ऑर्गन्स हैं, डिफरेंट पार्ट्स हैं, इन सब की हेल्थ के लिए ये फूड हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है। इसलिए जो आपके पेरेंट्स आपको देते हैं, जो मम्मा देती हैं, तो वो खुशी खुशी खाते हैं, नखरे नहीं करते कि हम ये नहीं खा रहे, वो नहीं खा रहे, बट इट इज़ गुड फॉर योर हेल्थ। सो ये जो जितने हम लोग जंक फूड्स खाते हैं, टू अवॉइड दैम, उनको अवॉइड करना है और अच्छा फूड खाना है जो हमारी हेल्थ के लिए भी अच्छा हो। ओके, सो और इसके अलावा क्या करना है? ठीक है, इसके अलावा आपने करना है, यू मस्ट एक्सरसाइज। ठीक है, एक्सरसाइज भी करनी है, ये नहीं है कि ईट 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 एंड रेस्ट, नथिंग। ओके, नॉट लाइक दिस। व्हेन यू विल ईट योर फूड मस्ट बी डाइजेस्टेड, एंड हाउ इट इज़ डाइजेस्टेड, when we do exercise then our body will functions properly, the food properly digested, and then it give us energy, because we are eating food to get energy. हम लोग क्यों फूड खा रहे हैं? कि हमें एनर्जी मिले। अगर वही फूड डाइजेस्ट ही नहीं हो रहा, देन हाउ इट गिव अस एनर्जी। ओके, सो यू मस्ट एक्सरसाइज डेली टू कीप ऑल द पार्ट्स ऑफ द बॉडी इन गुड वर्किंग ऑर्डर। रेगुलर एक्सरसाइज कीप्स योर बॉडी स्ट्रॉन्ग एंड फिट, इट कीप्स योर मसल्स एंड जॉइंट्स हेल्दी, इट मेक्स द ब्लड रीच एवरी पार्ट ऑफ योर बॉडी। एक्सरसाइज हेल्प योर बॉडी यूज अप द फूड दैट यू ईट, so it stops you from becoming fat. Cycling, skipping, walking and swimming are some of the best ways to exercise. ये सारी चीज़ें
ये क्या है, दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्सरसाइज विच यू मस्ट डू. ओके, सो व्हेन यू आर डूइंग एक्सरसाइज यू विल बिकम हेल्दी एंड फिट. सो क्लास नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज कीप योर सेल्फ क्लीन एंड आल्सो क्लीन हाउ यू विल कीप योर सेल्फ क्लीन. यू मस्ट कीप योर बॉडी क्लीन. वॉशिंग एंड बाथिंग कीप्स योर बॉडी फ्री फ्रॉम डर्ट. इट आल्सो स्टॉप यू फ्रॉम गेटिंग स्किन डिजीजेज. योर हाउस शुड नॉट बी डर्टी. द बाथरूम एंड किचन शुड बी पर्टिकुलरली क्लीन. हाउस होल्ड रबेश शुड बी कैप्ट इन अ कवर्ड बिन. द ड्रेन्स अराउंड योर हाउस शुड आल्सो बी कवर्ड. डर्टी वाटर शुड नॉट अलाउड टू स्टैंड इन पूल्स एंड पडल्स अराउंड योर हाउस और इन द स्ट्रीट. You must rest to get back the energy that you have used up. Okay, so should clean your house. You should अपने आप को भी आपने बिल्कुल हेल्दी और साफ सुथरा रखना है, क्लीन रखना है, ब्रश करना है, बाथ लेना है अच्छे से. और इसके अलावा आपने अपने घर को भी साफ रखना है, जो स्ट्रीट्स हैं उनको भी साफ रखना है, उनमें गंदी बनाना. ये ना अपना घर साफ करें, स्ट्रीट्स और रोड्स को आप डर्टी करते, उनको भी क्लीन करना है. ठीक है, और इस सब के बाद आपने रेस्ट भी करनी है. आप देखें, अगर आप लोग रेस्ट नहीं करते तो आपकी बॉडी जब थक जाती है तो आप लोग फ्रेश नहीं होते. जब आप लोग रेस्ट करेंगे देन योर बॉडी ऑर्गन्स फ्रेश हो जाएंगे एंड यू कैन डू योर वर्क प्रॉपरली. ओके ओके, द नेक्स्ट वन इज टॉपिक इज इट इज़ जस्ट विजन. ओके, मैं इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रही हूँ. आपको पता है कि क्लास में ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी करवा चुकी हूँ. आई एम जस्ट हेयर टू रिवाइज दीज थिंग्स. ओके, नेक्स्ट इज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. माइक्रो मीन स्मॉल, ऑर्गेनिजम्स मीन लिविंग थिंग. ओके, सो माइक्रो ऑर्गेनिज्म मीन दोज ऑर्गेनिजम्स विच आर वेरी स्मॉल, दोज ऑर्गेनिज्म विच वी कॉन्ट सी विद आर आईज. ओके, सो टू सी देम वी यूज़ माइक्रोस्कोप. उनको देखने के लिए हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, वी यूज़ माइक्रोस्कोप टू सी देम. ओके, सो एंड दीज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कॉज मैनी डिजीजेज. ओके, दीज माइक्रो ऑर्गेनिज्म दे कॉज मैनी डिजीजेज. दे आर वेरी टाइनी, टाइनी मीन स्मॉल सिंगल सेल्ड ऑर्गेन. सिंगल सेल मीन हम देखें हमारी बॉडी है, इन आर बॉडी मिलियंस ऑफ सेल्स आर प्रेजेंट. अब मिलियंस ऑफ सेल्स है, जो एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है वो कितना स्मॉल होगा. इनको हम ये भी कह सकते हैं दे आर यूनी सेलुलर. यूनी मीन वन. दे आर यूनी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स कॉल्ड माइक्रो ऑर्गेनिज्म. माइक्रो ऑर्गेनिज्म कैन बी सीन ओनली विद द हेल्प ऑफ माइक्रोस्कोप. दे आर फाउंड इन ऑल लिविंग थिंग्स, प्लांट्स एंड एनिमल्स. दे कैन लिव इन द एयर, ऑन लैंड एंड इन फ्रेश एंड साल्ट वाटर. सम ऑफ देम कैन बी हार्मफुल एंड कैन कॉज डिजीजेस. ठीक है, आपको पता है जर्म्स एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म दे आर प्रेजेंट एवरीवेयर, बट वी कॉन्ट सी. दैट्स वाई वी दे आर नॉट सीन विद आई, सो वी कॉन्ट सी देम. ओके, बट दे आर प्रेजेंट इन लैंड, इन एयर, इन वाटर, एवरीवेयर. एवरीवेयर दे आर प्रेजेंट. ओके, एंड दे आर आल्सो कॉल्ड माइक्रोब्स. ओके, इन शॉर्ट फॉर्म वी से दीज आर माइक्रोब्स. ओके, सो जर्म्स आर माइक्रो ऑर्गेनिज्म दैट कॉज डिजीजेज. बैक्टेरिया एंड वायरसेज आर काइंड ऑफ जर्म्स. बैक्टेरिया वायरस का तो सुना हुआ है ना, वायरसेज आजकल बड़ा कॉमन है, जिसकी वजह से आप लोग घर में बैठे हुए हैं सब. कोरोना वायरस इट इज़ आल्सो अ माइक्रो ऑर्गेनिज्म. आपको नज़र तो नहीं आ रहा ना, बट बिकॉज इट इज़ अ माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सिंगल सेल, वी कॉन्ट सी. ओके, बट इट इज़ प्रेजेंट एवरीवेयर. ओके, दैट्स वाई वी आर वेयरिंग मास्क, यूज सैनिटाइजर टू रिमूव दिस जर्म. ओके, सो वेन जर्म्स अटैक द बॉडी यू बिकम इल. ऐसे ही होते हैं ना, जब जर्म्स अटैक करते हैं आप लोग बीमार हो जाते हैं. समटाइम्स लार्जर एनिमल्स सच एज वर्म्स. वर्म्स भी आपके पास माइक्रो ऑर्गेनिज्म कुछ जो बड़े होते हैं, जैसे आपकी अक्सर आपकी जो बैली में होते हैं छोटे बच्चों के, जो मट्टी खाते हैं उन बच्चों में भी ये वर्म्स आ जाते हैं, जिनको हम लोग उर्दू में कहते हैं पेट के जो कीड़े होते हैं. ठीक है, छोटे छोटे से ये बिल्कुल कीड़े होते हैं जो हमें इल करते हैं. ओके, दे ऑल्सो कॉज इलनेस. ओके, नेक्स्ट वी विल रीड अबाउट बैक्टीरिया. ओके, सो बैक्टीरिया आर सो स्मॉल दैट दे कैन ओनली बी सीन थ्रू अ माइक्रोस्कोप. बैक्टीरिया कॉज डिजीजेज सच एज कॉलरा, टाइफाइड एंड थ्रॉट इन्फेक्शन. बैक्टीरिया इन द माउथ कॉज टूथ डिके. ठीक है, बैक्टीरिया इट इज़ ऑल्सो अ माइक्रोस्कोप
सॉरी माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इट कॉज डिफरेंट डिजीजेज, बहुत सारी डिजीजेज हैं जो इस बैक्टीरिया की वजह से हो रही हैं, जैसे टूथ डिके है, जो टीथ का डैमेज होना वो है, फिर थ्रॉट इन्फेक्शन है, टाइफाइड है, ये सारी जो डिजीजेज हैं इट इज़ कॉज्ड बाय दिस माइक्रो ऑर्गेनिज्म विच इज़ कॉल्ड बैक्टीरियल। आपने देखा है ना, आप कहते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन मीन इट इज़ अ जर्म, इट इज़ अ माइक्रो ऑर्गेनिज्म। नेक्स्ट इज़ वायरसेज। वायरस तो आजकल बहुत फेमस है ना, वायरसेज एंड द कॉमन वायरसेज टुडे, जिस हम लोग आजकल सुन रहे हैं नोवर डेज COVID-19। ओके, सो वायरसेज आर इवन स्मॉलर देन बैक्टीरिया, दे आर बहुत ज़्यादा स्मॉल हैं, दे आर इवन स्मॉलर देन बैक्टीरिया, दे लिव इन साइड द सेल्स ऑफ द बॉडी, दे कॉज डिजीजेज सच एज द कॉमन कोल्ड, इन्फ्लुएंजा, मीजल्स एंड चिकन पॉक्स, ये सारी जो डिजीजेज हैं ये इन वायरसेस की वजह से हो रही हैं। ठीक है, अब इसी में इन्फेक्शन है, इन्फेक्शन का बहुत डिटेल में क्लास में मैं आपको मैंने स्टडी करवाया था कि कैसे इन्फेक्शन हो रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे वंस अगेन एक दफ़ा मैं रिपीट कर रही हूँ कि जब हमारे पास जो हार्मफुल, व्हेन हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स गेट इनटू योर बॉडी, दे रिप्रोड्यूस रैपिडली। ठीक है, किसी भी तरीके से अगर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स वंस दे एंटर, एक दफ़ा ये अगर हमारी बॉडी में एंटर होते हैं तो वो बहुत जल्दी डिवाइड होते हैं, यानी बहुत ज़्यादा अगर एक एंटर हुआ है तो वो जल्दी से डिवाइड एंड री डिवाइड होकर बहुत ज़्यादा जर्म्स हमारी बॉडी में बना देता है। ओके, वो क्या करते हैं, दे फीड ऑन द बॉडी सेल्स, वो हमारी बॉडी जो के जो सेल्स हैं उन्हीं से अपना फूड ले रहे हैं, दे फीड ऑन द बॉडी सेल्स एंड प्रोड्यूस पॉइजनस वेस्ट सब्सटेंस सब्सटेंसेस कॉल्ड टॉक्सिन। ठीक है, जो हमारी बॉडी में जब ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म वंस दे एंटर, दे रिप्रोड्यूस रैपिडली एंड दे फीड ऑन आर बॉडी सेल्स एंड देन दे प्रोड्यूस अ टॉक्सिक मटीरियल विच इज कॉल्ड टॉक्सिन। ठीक है, एक पॉइजनस, एक जहरीला जो एक सब्सटेंस है वो प्रोड्यूस करते हैं जिसको हम कहते हैं टॉक्सिन। ओके, एज देयर नंबर इंक्रीजेज, मोर सेल्स आर डैमेज एंड मोर टॉक्सिन आर प्रोड्यूस एंड सो यू सून बिकम एल। ओके, ठीक है, जब ये बहुत ज़्यादा हमारी बॉडी में जब ये सारे जर्म्स फैल जाते हैं तो हम लोग बीमार हो जाते हैं, दिस इज़ कॉल्ड इन्फेक्शन, जिसको हम लोग कह रहे हैं इन्फेक्शन हो गया है, ये वही इन्फेक्शन है व्हेन जर्म्स आर एंटर इन आर बॉडी एंड दे रिप्रोड्यूस एंड डैमेज आर बॉडी सेल एंड वी बिकम इल। ओके, इसी को हम कहते हैं इन्फेक्शन है। आप देखें, अगर ये जर्म्स हमारी आईज में एंटर हुए हैं और वहीं तक रहे हैं, देन हमारी आईज डैमेज हो जाएंगी, आईज की डिजीज़ कोई हो जाएगी, इसी तरह ईयर, लंग्स में। लेकिन अगर ये पूरी बॉडी में फैल गए हैं, ठीक है, पूरी बॉडी में अगर स्प्रेड हो गए हैं, देन हम लोग पूरी हमारी बॉडी इफेक्ट होगी, जिस तरह हमें टेम्परेचर होता है, टेम्परेचर में आपने देखा है ना, आपकी पूरी बॉडी हॉट हो जाती है, पूरी बॉडी वार्म हो जाती है, इट इज़ आल्सो ड्यू टू दीज जर्म्स। ओके, सो आर बॉडी ट्राइज टू फाइट दीज जर्म्स विद द हेल्प ऑफ द वाइट ब्लड सेल्स, समटाइम वी नीड टू टेक मेडिसिन लाइक एंटीबायोटिक्स टू किल द जर्म्स। आपने देखा है ना, आप लोग एंटीबायोटिक्स लेते हैं, ये हमारी अपनी बॉडी का भी एक डिफेंस सिस्टम है, जिस तरह हमारी बॉडी में वाइट ब्लड सेल्स हैं वो हमें प्रोटेक्ट करती हैं इन जर्म्स से। लेकिन अगर वो हमें प्रोटेक्ट ना कर सकें और फिर भी हम बीमार हो जाएं, देन वी यूज़ मेडिसिन, जो एंटीबायोटिक्स लेती हैं वो इन जर्म्स को किल करती हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट टॉपिक है, हाउ डू जर्म्स एंटर इन द बॉडी, कैसे जर्म्स एंटर हो रहे हैं, ये तो आपको पता है, जर्म्स एंटर डिफरेंट वे से हो रहे हैं, व्हेन पीपल कफ एंड स्नीज, जर्म्स फ्रॉम देयर बॉडीज आर पुश्ड आउट इन द एयर। आपने देखा है, हम लोग मास्क क्यों यूज़ कर रहे हैं, बिकॉज वी आर स्नीजिंग एंड वी आर कफिंग एंड वी आर इनहेलिंग इन दिस एयर। ओके, वी आर ब्रीथिंग इन द एयर, अब उसी एयर में अगर जो एक इल पर्सन है वो भी ब्रीथ कर रहा है, स्नीज कर रहा है, कफ कर रहा है, तो उसके सारे जर्म्स उसी एयर से जब हम लोग सांस ले रहे हैं तो वो हम लोग अपने अंदर लेके जा रहे हैं, जब हम लोग जर्म्स अपने अंदर लेके जा रहे हैं, देन वी विल आल्सो बिकम इल, इसलिए हम लोग मास्क यूज़ कर रहे हैं, ताकि जो हम लोग उन जर्म्स से खुद को प्रोटेक्ट कर सकें कि वो हमारी एयर के साथ, ऑक्सीजन के साथ वो अंदर एंटर ना हो। ओके, दैट्स वाई वी आर यूजिंग द मास्क। ओके, वी आर वेयरिंग मास्क, सो वैन यू ब्रीद इन द सेम एयर जर्म्स एंटर योर बॉडी, दे अटैक द सेल्स ऑफ द बॉडी एंड मेक यू इल, यू कैन कैच सम डिजीजेज इफ़ यू टच पीपल हु हैव दीज डिजीजेज और इफ़ यू यूज द थिंग्स दैट दे हैव यूज सच एज देयर कप्स, टावल्स, कॉम, फूड एंड ड्रिंक कैन हैव जर्म्स, इट लाइज सेट ऑन देम। ठीक है, और इसी तरह अगर आप लोग
वो चीज़ें सारी यूज़ कर रहे हैं जो एक इल पर्सन यूज़ कर रहा है, तो बाई यूजिंग दोज थिंग्स आप तब भी बीमार होंगे। किस लिए? उन सब पे भी तो जर्म्स हैं ना। अगर एक वही पेशेंट है जिसको फ्लू है, आप उसी का टॉवल भी यूज़ कर रहे हैं, उसी की सारी चीज़ें यूज़ कर रहे हैं, तो वो जर्म्स आपकी तरफ भी ट्रांसफ़र हो जाएंगे। ठीक है, इसी तरह वो फूड भी नहीं खाना जिस पे फ्लाइज और ये सारी चीज़ें बैठ रही हैं, वो फूड खाएंगे तो उसमें भी जर्म्स होंगे। ओके, जर्म्स इन फूड एंड वाटर कैन कॉज फूड पॉइजनिंग। आपको पता है फूड पॉइजनिंग हो जाती है अगर आपने ये सारा फूड खाया। ठीक है, अब प्रोटेक्ट कैसे करना है? ठीक है, अब ये चैप्टर चलें नेक्स्ट जो हमारे पास है कल की, उसमें मैं आपको बताऊंगी। और कल की जो क्लास अभी आज मैं अपलोड करूंगी, कल की जो आपको मैं वीडियो दूंगी उसके साथ मैं आपको होमवर्क भी दूंगी। ठीक है, असाइनमेंट आपको दूंगी कल का, ये हम लोग कंप्लीट करके देन आई विल गिव यू असाइनमेंट। ओके, सो प्लीज़ रीड द यूनिट एंड अंडरस्टैंड द यूनिट एंड लर्न इट। ठीक है, ऑलरेडी आपको इसके क्वेश्चन आंसर काफ़ी सारे कर चुके हैं, मज़ीद आपको मैं शॉर्ट क्वेश्चन और फिल इन द ब्लैंक्स बना के दूंगी। यू विल डू दिस टू। ओके ओके क्लास, थैंक यू, लिसन एंड वॉच द वीडियोज एंड अंडरस्टैंड एंड आल्सो लर्न। ठीक है, पढ़ना भी है। ओके ओके फाइव क्लास, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।